जो चोर गाड़ियां चुरा कर ले जाते हैं, आज उनके गाड़ियों के पाप का दिन होगा। चलिए देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की गई। संगीत है। लगता है यही गाड़ी चोरी की गई है, लेकिन उसे देखने से पहले रुक जाओ बेटा, अगर इस शॉर्ट्स में कोई नाचने वाली लड़की डांस कर रही होती तो तुम उसके लिए भर भर के लाइक सब्सक्राइब करते हैं। क्या आज मेरे प्रभु श्री राम के लिए नहीं करोगे? और साथ ही कमेंट में श्री राम लिख देना, आगे आपका समय अच्छा बनी रहेगी। अरे ये गाड़ी का पापड़ बन गया।